आइए जानते हैं कुछ बातें। दुबई के रेगिस्तान में लव झील बनाई गई है। यह लव झील 55,000 वर्ग मीटर में 2 दिल के आकार की बनी हुई है। नासा के पास एक ऐसा यंत्र है जिससे वह जब चाहे तब मूसलाधार बारिश करा सकता है। मनुष्य की आंखों का लेंस 576 मेगापिक्सल होता है। पूरी दुनिया में सबसे पुराना जीवित वृक्ष कैलिफोर्निया में है जो 4843 वर्ष पुराना है। एक इंसान को पूरा जीवन ऑक्सीजन लेने के लिए करीब 18 पेड़ों की ज़रूरत होती है।